तो दोस्तों देख सकते हैं इसका मैग्नेट साइड हम लोग ओपन कर लिया है। तो सो गाइस फाइनली देख सकते हैं इसका जो मैग्नेट साइड का जो वन ए बियरिंग खराब होने का कारण जो इसका जो काफ़ी ज़्यादा शोर मचा रहा था। तो देख सकते हैं ये बियरिंग हम लोग को टूट गया था। ठीक है, तो दोस्तों फाइनली इसका हम लोग परचेज़ किया। ये फुल किट हम लोग परचेज़ नहीं किया। फुल किट का मैक्सिमम प्राइस है दोस्तों 3500 रुपये इसका आसपास में। तो हमने इसका जो सिंगल वाला है, मतलब इसका जो केस बियरिंग है ये वाला हम लोग परचेज़ किया दोस्तों। तो इसका प्राइस क्या है दोस्तों